الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله وقال تعالى في آية آخر والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وزهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون صدق الله العظيم محترم بزرگ اور دوست و عزیز ساتھیو, بیان کا عنوان چل رہا ہے زکوٰۃ کے فضائل و مسائل. زکوٰۃ اسلام کا ایک ایسا معیشت کا نظام ہے کہ اگر صحیح طریقے سے اس کو ادا کیا جائے, صحیح لوگوں کو اس کو دیا جائے, تو معاشرے میں سے, بالخصوص مسلم معاشرے میں سے, غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی منشا بیان فرمایا کہ زکوٰۃ کا مقصد امت کے غریبوں کو مضبوط کرنا ہے. زکوٰۃ کے اندر جہاں لینے والے کے لیے فائدہ ہے, وہیں پر دینے والے کے لیے بھی فائدہ ہے. کیونکہ زکوٰۃ کی علماء نے یہ تعریف کی ہے, زکوٰۃ کے معنی ہیں بڑھوتری اور اضافہ, پاکیزگی, بڑھوتری اور اضافہ. جس سے پتہ چلتا ہے کہ زکوٰۃ دینے سے دینے والے کا مال پاک ہو جاتا ہے اور اس کے مال میں اجر و ثواب کے اعتبار سے بھی اضافہ ہوتا ہے اور حقیقی طور پہ بھی مال میں اضافہ ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ یار ہم تو پیسہ دے رہے ہیں, پہلے 1,00,000 تھے, ان میں سے 2,500 زکوٰۃ میں ادا کر دیے, تو اب 97.5 رہ گئے, مال کم ہو گیا. یہ اگرچہ بظاہر کم دکھائی دے رہا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی اسی مال میں اتنی برکت عطا فرمائیں گے کہ یہ 1,00,000 سے زیادہ مال کے لیے کافی ہو جائے گا. دوسرے, اللہ تبارک و تعالی ایسے طریقے سے بندے کو روزی پہنچائیں گے کہ اس نے جو یہ 2,500 مثال کے طور پہ زکوٰۃ میں ادا کیا ہے, اس کے بدلے اللہ تبارک و تعالی کچھ اور اسے عطا فرما دیں گے. اس لیے جو یہ کہا گیا کہ زکوٰۃ کی وجہ سے مال میں اضافہ ہوتا ہے, مال میں اضافہ ہوتا ہے, اس کے اندر دونوں صورتیں علماء نے بیان فرمائی ہیں کہ ظاہری طور پر بھی مال میں اضافہ ہوتا ہے, یا تو اللہ تبارک و تعالی ایسی چیزیں بندے کو عنایت فرماتے ہیں کہ جس میں مال خرچ ہی نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ اچھی صحت رکھی ہوئی ہے, صحت بندے کی اچھی چل رہی ہے, بیمار نہیں ہو رہا ہے, اللہ کا بڑا احسان ہے. بیمار ہو جائے گا تو 10,000 روپے ایسے ہی اٹھ جائیں گے. حادثوں سے بچا ہوا ہے, اللہ نے حفاظت فرما رکھی ہے, اللہ کا کرم ہے. کوئی حادثہ ہو گیا, ہزاروں کیا لاکھوں روپے ایسے ہی اٹھ جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی نے مال کی حفاظت فرما رکھی ہے چوری سے, مال چوری ہو گیا تو یوں ہی ہاتھ سے چلا جائے گا. تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ زکوٰۃ کے معنی کے اندر جو چیز ہے کہ اس کے معنی ہیں پاکیزگی اور اضافہ, بڑھوتری, تو اللہ تبارک و تعالی ایسے طریقے سے بندے کے مال میں اضافہ اور بڑھوتری فرماتے ہیں کہ بندے کو احساس نہیں ہوتا, لیکن مال دینے سے کم نہیں ہوتا. اس لیے اگر کسی کی یہ سوچ ہے کہ میں مال دوں گا تو کم ہو جائے گا, تو یہ غیر اسلامی سوچ ہے, اسے شاید اللہ کے وعدوں پر یقین نہیں ہے. زکوٰۃ دینے کے لینے والے کے لیے تو یہ فائدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی معاشی طور پہ اسے مضبوط فرمائیں گے, اس کے کام کاج میں آئیں گے, دوسری ضروریات میں خرچ آئیں گے, اور دینے والے کے لیے یہ فائدہ ہے جو ابھی ذکر کیا. اب سوال یہ ہے کہ زکوٰۃ کتنی طرح کی چیزوں میں واجب ہوتی ہے, زکوٰۃ کتنے طرح کے مالوں میں واجب ہوتی ہے.
अहादीस से पता चलता है कि पांच किस्म के माल ऐसे हैं कि जिनमें ज़कात वाजिब होती है। पहले ये समझ लीजिए, ज़कात है किसके ऊपर? ज़कात है मालदार शख्स के ऊपर। किसके ऊपर ज़कात वाजिब है? मालदार शख्स के ऊपर। कुरान करीम में जो कहा गया कि मुसलावात ज़कात, ज़कात दो, ज़कात दो, ज़कात दो, तो भाई ज़कात देगा कौन? फिर मैं ज़कात मालदार देगा। अब सवाल ये है कि जी मालदार कौन है शरीयत की नज़र में? शरीयत की नज़र में मालदार कौन है? शरीयत कहती है कि जिसके पास पांच तरह के माल हों, थिंग्स, चीज़ें, सामान, और इनकी एक ख़ास मकदार तक उसके पास माल मौजूद हो, तो ऐसा शख्स शरीयत की नज़र में मालदार कहलाएगा और उसके ज़िम्मे उसके माल में से ज़कात देना वाजिब और फ़र्ज़ है। अगर ज़कात नहीं देगा, अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फ़रमाते हैं कि जो अपने मालों को जमा करके रखते हैं और उनकी ज़कात नहीं निकालते, वल्लज़ीन यकनिज़ून अज़्ज़हब वल्फ़िज़्ज़ा, सोना चांदी जमा करके रखते हैं, वला युन्फ़िकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में ख़र्च नहीं करते। अल्लाह के रास्ते में ख़र्च नहीं करते मतलब ज़कात नहीं देते, क्योंकि ज़कात कहाँ देंगे? अल्लाह के रास्ते में ही देंगे। जैसा कि बताऊँगा किन किन को ज़कात देना है, तो उन सब को देना अल्लाह के रास्ते में ही, अल्लाह के लिए देना ही है। वला युन्फ़िकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, नहीं देते अपने मालों की ज़कात, क्या है? फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, अल्लाह ताला फ़रमा रहे उनको दर्दनाक अज़ाब की ख़बर सुना दीजिए, तुम्हारे लिए बड़ा दर्दनाक, बड़ा ख़तरनाक अज़ाब है। क्या है वो? यौम युहमा अलैहा फ़ी नारी जहन्नम, उसी माल को जहन्नम की आग में गरमाया जाएगा, तपाया जाएगा। फतकवा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम, और उसको तपा करके, गरमा करके उनकी पेशानी, पहलू और पीठों पर दाग लगाए जाएंगे, दागा जाएगा। जैसे पहले ज़माने में किसी का अगर हाथ कट जाता था तो उसको एक रोकने का इलाज था, उसको दाग दिया करते थे, गरम कड़ाहे के अंदर तेल गरम करते थे और फिर उसका हाथ उसमें डाल दे देते थे तो खून बंद हो जाता था। या तो पहले ऐसा ईसाइयों और यहूदियों के अंदर था कि उनको ईसाई और यहूदी बनाने के लिए एक लोहे की रॉड गरम की जाती थी और उससे निशान लगाया जाता था कमर पे, शोल्डर पे, हाथ पे या दूसरी जगहों के हिस्सों पर, तो इसे दागना कहते हैं। ये बाज़ मर्ज़ों के अंदर ये इलाज भी है, लेकिन हुजूर ने मना फरमाया कि मैं अपनी उम्मत पे तकलीफ़ की वजह से दागने से मना करता हूँ, इसमें बड़ी तकलीफ़ होती है। तो ये माल जो जमा कर रखा है और उसकी ज़कात नहीं निकाली जा रही, अल्लाह ताला फरमा रहे कि इस सब को जहन्नम में तपाया जाएगा, गरमाया जाएगा, फिर दाग लगाए जाएंगे जिस्म पर, और उनसे कहा जाएगा हाजा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम, यही वो माल है जिसे तुमने अपने लिए जमा कर रखा था। अनफुसिकुम का लफ्ज़ लेकर क्या है? मतलब ये है कि तुम सेल्फिश थे, अल्लाह ने तुम्हें दिया तो बस तुमने अपना ही सोचा, किसी और का सोचा ही नहीं है। हाजा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम, अपने लिए ही तुमने इसको सिर्फ जमा कर रखा था। फ़ज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून, जब तो अब उसका मज़ा चखो जो तुमने जमा करके रखा हुआ था। एक अज़ाब तो ये है जो कुरान करीम में बयान फरमाया उन लोगों के लिए जो अपने मालों की सही तरीके से ज़कात अदा नहीं करते। दूसरा हदीस मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन आताहुल्लाहु मालन वलम युद्दि ज़कातहु, अल्लाह ताला ने जिसको माल दिया हो और वो उसकी ज़कात अदा ना करता हो, इरशाद फरमाया तो वो क़्यामत के दिन वो माल एक गंजे सांप की शक्ल में, दो नुक्ते वाले गंजे सांप की शक्ल में बना करके उसके गले में डाल दिया जाएगा और वो उसको डसता रहेगा, उसको काटता रहेगा। अब सांप के काटने से कितनी तकलीफ़ होती है जी, चूँकि क़यामत में मरेगा तो है नहीं, मौत तो आएगी नहीं, तो तकलीफ़ का एहसास होगा। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि इस हदीस मुबारक में जो लफ्ज़ गंजा सांप, गंजा क्यों कहा गया गंजा सांप? उलमा फरमाते हैं कि असल में जो सांप ऐसा होता है वो बड़ा जहरीला होता है, बड़ा जहरीला ऐसा सांप होता है, तो उसके बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा
जहरीला होने की तरफ इशारा करने के लिए हदीस मुबारक में ये लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाए, वरना सिर्फ सांप कह देते तो काफ़ी था कि भाई सांप डसेगा, लेकिन फरमाया ऐसा गंजा सांप होगा, जहरीला सांप होगा कि जो उसको इतना डसेगा, उसका असर इतना होगा कि बंदा इतनी तकलीफ़ महसूस करेगा जिसकी कोई इंतहा नहीं है। फरमाया वो जब तक डसता रहेगा जब तक के लोगों का हिसाब किताब नहीं हो जाएगा, जब उसकी बारी आएगी उसे हिसाब किताब होगा, फिर देखा जाएगा कि उसके नामा आमाल में अच्छे अमल ज़्यादा हैं कि बुरे अमल ज़्यादा हैं। अच्छे अमल ज़्यादा होंगे तो बख्शा जाएगा, बुरे अमल ज़्यादा होंगे तो फिर उठा करके जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। तो जो ज़कात अदा नहीं करते कुरान करीम में उसका यह अज़ाब है, और हदीस मुबारक में ये सज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बयान फरमाई। और जो ज़कात देते हैं वो अल्लाह के हुक्म पर भी अमल करते हैं, और जो फ़ायदे हैं ज़कात को अदा करने देने से वो भी उनको मैसर होते हैं, और जो अज़ाबात हैं उनसे भी बचे रहते हैं। तो अब सवाल ये है कि ज़कात कौन देगा? जवाब ये है कि जी मालदार देगा। सवाल ये है कि जी मालदार कौन है? जवाब ये है कि मालदार वो शख्स है कि जिसके पास पाँच तरह के माल हों और उनकी एक ख़ास मकदार उस बंदे के पास में हो। वो पाँच माल क्या हैं? नंबर एक है सोना, नंबर दो है चांदी, नंबर तीन है कैश नकद रुपया पैसा, नंबर चार है माले तिजारत, नंबर पाँच है जानवर। इनमें से चार निसाब पहले के सोना चांदी कैश माले तिजारत अक्सर लोगों के पास होता है, पांचवा जो निसाब है मवेशी जानवर ये इस ज़माने में बहुत कम है, बहुत कम लोगों के पास पाया जाता है। जानवर का मतलब यह है कि अगर किसी के पास 40 भैंसे या गायें हैं तो उनमें से एक दो साल का बच्चा ज़कात में देना ज़रूरी है। ऐसे उनके एक निसाब मुतय्यन है जानवरों का भी, किसी के पास ऊँट हैं तो इतने ऊँट होंगे 100 ऊँट होंगे तब उसके ज़िम्मे ज़कात होगी, किसी के पास गाय भैंस हैं इतनी होंगी तो उसके ज़िम्मे ज़कात होगी, किसी पास बकरियां हैं मिसाल के तौर पे 200 हैं तो उसके ऊपर ज़कात वाजिब होगी, सिर्फ बकरियां हैं तो ऐसा तो बहुत कम लोगों के पास है। पहले ज़माने में था कि लोग रेवड़ पालते थे, उन्हीं का दूध पीते थे, ऊन इस्तेमाल करते थे, चमड़े इस्तेमाल करते थे, उनके गुजर बसर औकात होते थे, तो पहले अक्सर था सब जगहों पर ये जानवर पालने का रिवाज था। अब तो ये कहीं कहीं रह गया है, या तो जिनके पास डेयरी है दूध की या दूसरे और उनके कामकाज उस तरह के हैं या इस तरह के इलाकों में रहते हैं तो अलग बात है। तो ये जो पांचवा निसाब है ये उमूमन नहीं होता, बहुत कम लोगों के पास होता है, इसलिए इसके जो मसाइल हैं वो बयान भी नहीं किए जाते कि भाई जिसके पास होगा वो आके पूछ लेगा तो उसको बता देंगे। हाँ, शुरू के जो चार निसाब हैं सोना चांदी कैश और माल तिजारत, इनका निसाब बयान किया जाता है। तो शरीयत की नज़र में मालदार वो है कि जिसके पास ये चार पांच तरह के निसाब हों और इनके भी एक ख़ास मकदार, एक ख़ास मकदार, ये नहीं कि अगर थोड़ा सा भी है तो भी ज़कात वाजिब हो जाए, ऐसा नहीं। सोने के अंदर फरमाया 7.5 तोला सोना, 7.5 तोला सोना, चांदी में 52.5 तोला चांदी, ठीक है, असल निसाब यही है, असल निसाब यही है। अगर ग्राम के अतबार से देखा जाए आज के ज़माने में तो 87 ग्राम 480 मिलीग्राम सोना किसी के पास में 7.5 तोला सोना, ग्राम के हिसाब से 87 ग्राम 480 मिलीग्राम। अब आप सोच रहे होंगे 10 तोले के अतबार से ये तो ज़्यादा हो जाता है, 10 ग्राम के अतबार से तोला होता है आजकल। पहले ज़माने में एक तोला 12 ग्राम का होता था तकरीबन, 12 ग्राम के आसपास, अब उसमें घटोतरी करके 10 ग्राम का होने लगा है। तो ये तो उर्फ और रिवाज है, कल को अगर 8 ग्राम का तोला बना लेते हैं तो लोगों की मर्ज़ी है, उनका रिवाज उनका चलन, जैसे वो मामला करना चाहे कर सकते हैं। तो पहले 12 ग्राम का एक तोला होता था, अभी 10 ग्राम के अतबार से तोला है, इसलिए अगर 7.5 तोला 10 ग्राम के आप एतबार से देखेंगे तो तकरीबन 75 ग्राम के आसपास होता है,
लेकिन 75 ग्राम नहीं है, इसलिए यह गलत फहमी दूर कर लीजिए, बल्कि 87 ग्राम 480 मिलीग्राम। आप अगर एक एक्स्ट्रा अगर आप पकड़ें, थोड़ा ज़्यादा ही पकड़ें, ज़्यादा ही निकालना भी चाहिए, तो आप पहले 87 के बजाय 88 ग्राम किसी के पास अगर है तो, सोना इतनी मकदार में। चांदी का निसाब ये है 612 ग्राम 360 मिलीग्राम, 612 ग्राम यानी तकरीबन आधा किलो से ज़्यादा है, 500 ग्राम आधा किलो हो जाएगा, 112 और उसमें लगा लीजिए, यानी तकरीबन पौना किलो चांदी, पौना किलो चांदी तकरीबन अगर किसी के पास में है तो उसके ज़िम्मे ज़कात लाजिम है। यह है सोने और चांदी का निसाब। अगर किसी के पास कैश है तो, किसी के पास माल तिजारत है तो उसमें निसाब क्या बनेगा? उलमा फरमाते हैं कि असल में जो सोने या चांदी का निसाब है वही निसाब कैश के अंदर भी चलेगा और वही निसाब माल तिजारत के अंदर भी चलेगा। क्या मतलब? यानी अगर किसी शख्स के पास इतना रुपया पैसा है कि जिससे सोने का जो निसाब है वो ख़रीदा जा सके या जो चांदी का निसाब है वो ख़रीदा जा सके, तो बंदा मालदार शुमार होगा और उसके ज़िम्मे ज़कात अदा करना लाजिम होगा। सोने चांदी का जो निसाब है, इनमें सबसे कम जो निसाब है वो चांदी का निसाब है, क्योंकि आज के ज़माने के एतबार से सोना इतना महंगा हो गया है कि सोने के निसाब में 5 चांदी के निसाब बन सकते हैं, इतना महंगा हो गया। 1 तोले की कीमत कितनी है? 50,000, 61। देखिए इतना महंगा हो गया, 61 में 1 किलो से ज़्यादा चांदी आ जाएगी, ऐसा हो गया है। तो गरीबों की रियायत के एतबार से, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गरीबों के पास जाए, उम्मत के जो गरीब हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, इसलिए उलमा ने जो कम निसाब है उसको पकड़ा है। तो अगर किसी के पास इतना रुपया पैसा है कि जिससे आप चांदी को जो निसाब है 552 तोला 612 ग्राम इतनी चांदी आप ख़रीद सकते हैं, आपके पास इतना रुपया पैसा है, तो आप मालदार हैं और आपके ज़िम्मे ज़कात लाजिम है। आप ताजिर हैं, बिजनेसमैन हैं, तिजारत करते हैं, और आपके पास तिजारत का माल इतना है कि जिससे 552 तोला चांदी ख़रीदी जा सकती है, तो मतलब ये है कि आप मालदार हैं, आपके ज़िम्मे ज़कात लाजिम है। तो शरीयत ने सोने चांदी का तो निसाब मुतय्यन किया, लेकिन कैश का और माल तिजारत का निसाब अलग से मुतय्यन नहीं किया, बल्कि ये कहा कि सोने चांदी का जो निसाब है उसी के बकदर आपके पास रुपया पैसा या माल तिजारत है तो आपको ज़कात अदा करनी है। तो ये 4 तरह के माल हैं, इनमें से कोई भी आपके पास हो, अगर किसी के पास सिर्फ सोना है, ये एक मसला और अच्छे से समझ लीजिए, अगर किसी के पास सिर्फ और सिर्फ सोना है, याद रखिए ज़कात जैसे मर्दों के ज़िम्मे लाजिम है ऐसे ही औरतों के ज़िम्मे भी लाजिम है, उनके ज़िम्मे भी ज़रूरी है। तो अगर किसी के पास सिर्फ सोना है और चांदी है, ये उमूमन औरतों के पास होता है कि बेचारियों के पास में कैश वैश तो होता नहीं है, हाँ सोने चांदी के ज़ेवरात होते हैं। तो अगर किसी के पास सिर्फ सोना है, चांदी भी नहीं है, कैश भी नहीं है, तिजारत का भी कोई मामला उसके साथ में नहीं है, तो फिर जब तक के मुकम्मल निसाब उसके पास नहीं होगा 7.5 तोला, तब तक उसके ज़िम्मे ज़कात लाजिम नहीं होगी। मिसाल के तौर पे किसी के पास सिर्फ 3 तोला सोना है बस, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं का मतलब ये है कि उसके पास 10-20 रुपया भी नहीं है, 10-20 रुपया भी नहीं है, बिल्कुल एम्प्टी, सिर्फ सोना है, 10-20 रुपया भी नहीं है साथ में, तो जब तक के 7.5 तोला की मकदार तक नहीं पहुंचेगा तब तक ज़कात नहीं है। 3 तोला 4 तोला 5 तोला 6 तोला 7 तोला तक भी है लेकिन और कुछ नहीं है तो ज़कात नहीं है। किसी के पास सिर्फ चांदी है, सिर्फ और सिर्फ चांदी, ना सोना है, 1 तोला 1 ग्राम भी नहीं है सोना, 1 ग्राम भी नहीं है, सोना भी नहीं है, कैश भी नहीं है, तिजारत का भी कोई मसला नहीं है, तो जब तक के 552 तोला मकदार नहीं पहुँचेगी तब तक उसके ज़िम्मे ज़कात नहीं है। लेकिन अगर किसी के पास में थोड़ा सा सोना है, थोड़ी सी चांदी है, या थोड़ा सा सोना है, थोड़ा सा कैश है, या चांदी है, थोड़ा सा कैश है,
और उसको मिलाने से, जब उनको आपस में मर्ज करेंगे, मिलाएंगे, उनकी वैल्यू जब हम देखेंगे, वो चांदी का निसाब बन जाता है दोनों को मिला करके, इतनी वैल्यू रकम उसकी बन जाती है कि जिससे चांदी का निसाब ख़रीदा जा सकता है। उलमा फरमाते हैं ज़कात लाजिम है। मिसाल के तौर पर किसी के पास सिर्फ 2 तोला सोना है, ज़्यादा नहीं है, तो निसाब तो 7.5 तोला है, वो तो पूरा नहीं हो रहा है, सिर्फ 2 तोला सोना है और 5, 10, 20 तोला चांदी है, या तो 10-20 रुपया भी है साथ में, तो अब 2 तोला बैठता है 1,20,000 का, 60,000 के अतबार से, और 20 रुपया मिला लो तो उसके पास कितना हो गया, 1,20,020 रुपये। तो जिसके पास 1,20,000 की वैल्यू है वो शरीयत की नज़र में गरीब नहीं है, मालदार है। 10-20 रुपया भी उलमा ने जोड़ा है। तो बहुत सारे ये सोचते हैं कि जी जब तक के सोना हमारे पास 7.5 तोला को नहीं पहुंचेगा ज़कात नहीं देनी है, चांदी उस मकदार को नहीं पहुंचेगी ज़कात नहीं देनी है, नहीं ऐसा नहीं है। या तो कोई एक निसाब हो मुकम्मल, बस एक ही निसाब हो, और या तो ये चारों तरह के मालों में से है, थोड़ा थोड़ा है, तो सबको आपस में मिलाएंगे, उनकी वैल्यू पकड़ेंगे, वैल्यू कितनी बनती है। अगर वैल्यू इतनी बनती है कि जिससे चांदी का निसाब बनाया जा सकता है, ख़रीदा जा सकता है, तो याद रखिए कि उसके ज़िम्मे ज़कात लाजिम है। अक्सर लोग इसमें मुगालता खाते हैं, गलती खाते हैं, धोखा खाते हैं। दूसरी बात यह है कि ज़कात की अदायगी के लिए एक शर्त यह है कि जो आदमी के पास निसाब है, सोना चांदी कैश माल तिजारत, इसके ऊपर 1 साल गुजर गया हो। ज़कात की अदायगी के लिए शर्त क्या है, हौलान हौल, यानी 1 साल मुकम्मल उसके ऊपर गुजर गया हो। 1 साल गुजरने का मतलब क्या है, इसमें भी लोग धोखा खाते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं उन्हें ये एहसास ही नहीं होता कि उनके ज़िम्मे ज़कात कब वाजिब हुई थी, इसलिए कहते हैं कि बंदा जैसे ही बालिग हुआ उसके ज़िम्मे लाजिम है कि वो शरीयत के तमाम अहकाम व मसाइल को समझे सीखे। 15 साल की उम्र में शरी एतबार से बच्चा बालिग हो जाता है। अब 15 साल के एतबार से हमने हर वक्त ये जहन में रखना है कि मेरे पास कब इतना रुपया पैसा आया कि जिससे मैं साहिब निसाब बन जाऊँ, कब मैं साहिब निसाब बन जाऊँ, फर्स्ट टाइम पहली दफ़ा मेरे पास इतना माल कहाँ से आया, वो चाहे मुझे हदीयतन मिला हो, वो चाहे माल मीरास के तौर पे मिला हो, वो कहीं से भी आया हो, लेकिन मेरा अपना ज़ाती रहा हो, ठीक है, कहीं जॉब लगी हो, नौकरी लगी हो, कुछ भी हुआ हो, एक्स वाई जेड। पहली बार 15 साल की उम्र के बाद में जब बंदे के पास में इतना माल आया, मिसाल के तौर पर पकड़ लीजिए 35,000 रुपये अगर किसी के पास हैं, ठीक है, 35,000 रुपये ऐसे हैं जिनसे ये चांदी इतनी ख़रीदी जा सकती है, चांदी का जो निसाब है 52.5 तोला वो 35,000 में आ जाएगा। तो अगर किसी के पास 35,000 रुपये फर्स्ट टाइम कब आए थे, उसको वो डेट नोट कर लेनी है, आज की डेट में मेरे पास 35,000 आए हैं, ठीक है। अब 1 साल के बाद में चांद की तारीख के एतबार से, ठीक है, असल तो यही है कि चांद की तारीख के एतबार से, इस्लामी कैलेंडर के एतबार से हमें कैलकुलेशन करना है, लेकिन अगर हमने ध्यान नहीं रखा है, ध्यान नहीं दे पाए हैं, या हमें मुश्किल हो रही है, तो उलमा फरमाते हैं अंग्रेज़ी साल के एतबार से भी चल जाएगा, लेकिन अंग्रेज़ी साल में 10-12 दिन एक्स्ट्रा होते हैं चांद के साल के एतबार से, इसलिए ज़कात थोड़ा ज़्यादा निकालें, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम जब आया वो डेट नोट कर ले, उसके 1 साल के बाद में ये देखे कि जो मेरे पास 35,000 रुपये आए थे ये बराबर 1 साल के बाद मेरे पास हैं कि नहीं हैं। अगर 1 साल के बाद भी उसके पास हैं तो वो मालदार कहलाएगा, उसके ज़िम्मे ज़कात लाजिम होगी। 20 साल में घटे बढ़े, किसी को दिए, किसी से लिए, आए गए, उसका एतबार नहीं है। 1 साल के बाद में एग्ज़िट, आज की डेट में मेरे पास उतना रुपया पैसा है कि नहीं है, कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा हो तो चलेगा, जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा ज़कात निकलेगी, लेकिन अगर ये मेरे पास हैं, आज भी हैं मेरे पास में, 20 साल में मैंने लिया था, किसी को दिया था, आता रहा जाता रहा, आता रहा जाता रहा, उलमा कहते हैं इसका कोई एतबार नहीं है। 1 साल के बाद वाली डेट में देखा जाएगा कि आज आपके पास है कि नहीं है। अगर आज आपके पास है, इसका मतलब ये है कि ये आपकी ज़रूरत से ज़्यादा हैं। अगर ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होते तो खर्चा हो गए होते, आज आपके पास कुछ भी नहीं होता था, आज आपके पास में कुछ भी नहीं होता था, ज़रूरत में इस्तेमाल हो गया होता था, लेकिन आज आपके पास हैं 1 साल बाद भी, तो इसका मतलब ये है कि ये आपकी ज़रूरत से ज़्यादा हैं, इस माल पर 1 साल गुजर चुका है, तब आपके ज़िम्मे ज़कात देना लाजिम है। तो इन मालों में ज़कात वाजिब होती है, मगर 1 साल गुजरना ज़रूरी है। दूसरा अहम मसला ये समझिए, इसमें अक्सर लोग मुगालता करते हैं, आदमी के पास जो माल आता है हर माल पे 1 साल गुजरना ज़रूरी नहीं है, समझ रहे हैं?
हर हर माल पे मिसाल के तौर पे 1 लाख मेरे पास आ जाया, 1 लाख 1 महीने के बाद आया, तो उसका मतलब ये नहीं है कि इस 1 लाख की मैं 1 साल के बाद दूंगा, जो दूसरा 1 लाख 1 महीने के बाद आया तो 1 महीने के बाद ज़कात दूंगा, ऐसा नहीं है। आपके पास जो 35,000 रुपये मिसाल के तौर पर निसाब है, ये कम से कम मिनिमम है। इससे ज़्यादा इसके साथ में जितना भी आपके पास आएगा, भले ही वो ज़कात अदा करने की तारीख से 1 दिन पहले ही आपके पास क्यों ना आया हो, तो उसकी भी आप ज़कात निकालेंगे। अगर हर हर माल पे 1 साल गुजरना शर्त करार दे दिया जाए तो बंदा मुसीबत में पड़ जाएगा यार। किस किस का हिसाब रखेंगे, किस किस का कैसे हिसाब रखेंगे आप कि भाई ये फुला तारीख को आया था इसका 1 साल वो तारीख में पूरा हो रहा है, ये फुला तारीख में आया था इसका 1 साल फुला तारीख में पूरा हो रहा है। ये तो मशक्क़त हो जाएगी आपके ज़िम्मे, कैसे आप हिसाब किताब रखेंगे हर हर माल का। इसलिए हर हर माल पे साल गुजरना शर्त नहीं है, जो एक अमाउंट है जिस पे ज़कात वाजिब होती है उस पे साल गुजर गया है तो बस काफ़ी है। इसीलिए अगर 1 दिन पहले, बल्कि उसी दिन जिस दिन ज़कात अदा करनी है, उस दिन भी अगर आपके पास माल आया कहीं से, मिसाल के तौर पे 40,000 थे, 1 लाख कहीं और से आ गए, तो 40 की नहीं 1,40,000 की ज़कात निकालेंगे। इसमें अक्सर लोग धोखा खाते हैं, ये मसला याद रखिए। अब सवाल ये है कि जी देना किसको है, ठीक है। ये तो मालदार शख्स, मालदार किसे कहलाएंगे, जिसके पास ये निसाब हो, इस निसाब में से भी इतनी इतनी मकदार किसी के पास अगर हो तो वो साहिब निसाब कहलाएगा। 1 साल अगर उसके ऊपर गुजर जाता है तो उसके ज़िम्मे ज़कात देना लाजिम होगा। अब सवाल ये रह जाता है कि जी ज़कात देनी किसे है, ज़कात देनी किसे है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में 8 तरह के लोग बयान किए हैं जिनको ज़कात दी जा सकती है, या यूँ कह लो कि देनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने ज़कात के मसारिफ, ज़कात कहाँ खर्च करनी है, किनको देनी है, ना किसी नबी की राय पर छोड़ा है कि भाई नबी मुतय्यन करे, नबी बताए किसको देना है, और ना किसी आम इंसान की राय पर छोड़ा है किसको देनी है किसको नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने ख़ुद मुतय्यन फरमा दिए कि भाई ये 8 टाइप के लोग हैं जिनको आपको ज़कात देनी है। अब 8 लोग कौन हैं, कुरान करीम में फरमाया इन्नमस सदक़ातु लिल्फ़ुक़रा वल मसाकीन के सदका, यहाँ सदक़े से मुराद बिल इत्तिफाक ज़कात है, कि ज़कात किन के लिए है, फ़ुकरा और मसाकीन। 2 तरह के लोग बयान किए गए, फ़कीर और मिस्कीन। हमारे यहाँ उमूमन दोनों को एक ही समझा जाता है, गरीब मिस्कीन एक ही समझते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। फ़कीर और मिस्कीन में थोड़ा सा फ़र्क है। उलमा फरमाते हैं कि फ़कीर से मुराद वो शख्स है जिसके पास कुछ भी नहीं है, घर भी नहीं है, कारोबार भी नहीं है, और माल दौलत कुछ भी नहीं है, बिल्कुल खस्ता हाल है, रोड पे है, कहाँ है, सड़क पे, कुछ भी नहीं है उसके पास में, तो वो शख्स फ़कीर कहलाता है। मिस्कीन से मुराद वो शख्स है कि जिसके पास अपना घर वगैरह तो है, या तो कारोबार नहीं है, या कारोबार भी है लेकिन ज़रूरियात ज़िंदगी को बावकार तरीके से गुजारने के लिए ना काफ़ी है, वो मिस्किन के अंदर है। मतलब ये कमाता तो है लेकिन घर की जो ज़रूरियात हैं वो पूरी नहीं होती। मिसाल के तौर पे उसकी इनकम है 5,000, एक्सपेंस है उसका 10,000, आमदनी 98, खर्चा रुपया, काम कैसे चलेगा मेरे भैया। तो उसके पास घर भी है, मकान भी है, काम काज भी करता है लेकिन ख़र्चे पूरे नहीं होते, तो इसको भी ज़कात दी जा सकती है, ये भी ज़कात का मुस्तहिक है। क्योंकि जो एक अमाउंट है जिस कैटेगरी में बंदे को मालदार शुमार किया जाता है, ये उस कैटेगरी में नहीं आता है। तो 2 मसरफ़, पहले फ़कीर जिसके पास कुछ भी नहीं है, नंबर 2 मिस्कीन जिसके पास है तो मगर गुजारे के लिए काफ़ी नहीं है। क्योंकि ऐसे लोग फिर क्या करेंगे, किसी से कर्ज़ा मांगेंगे, सूदी कर्ज़े उठाएंगे, नतीजा ये होगा कर्ज़ों में इतने डूबते चले जाएंगे कि कल को उनके पास कुछ भी नहीं रहेगा। तो ऐसा वक्त आने से पहले पहले इन लोगों को मजबूत करो और अपनी ज़कात के ज़रिए से इनकी मदद करो। इन्नम सदक़ात लिल्फ़ुक़रा वल मसाकीन, 2 हो गए, वल आमिलीन अलैहा, वल आमिलीन अलैहा। आमिलीन का मतलब ये है कि जो ज़कात को वसूल करने वाले हैं। असल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में और बाद में जब तक के इस्लामी निज़ाम चला सही तरीके से, बैतुल माल का एक सिस्टम था, ठीक है ना, बैतुल माल का एक सिस्टम था कि तमाम लोगों की ज़कातें इकट्ठा करके एक जगह ला करके रख दी जाती थी,
फिर उसमें से ज़रूरतमंदों को हसब ज़रूरत दी जाती थी, उसे बैतुल माल कहा जाता था। असल में माल, माल को ही कहते हैं, बैत के माना है घर, मतलब वो घर जहाँ लाकर के माल जमा किया जाता था। और ये होता था जो मुस्लिम हुक्मरान, मुस्लिम बादशाह जो होता था, ये उसके अंडर में चलता था, सारा निज़ाम वही संभालता था, लोगों को भी वही मुतय्यन करता था कि भाई आप माल इकट्ठा करके लाएंगे, लोगों से ज़कात वसूल करेंगे, और ये जो माल आया इस पर ख़जानची मुकर्रर करना, इसको हिफाजत के अंदर, सेफ्टी के अंदर रखना, मुसलमानों की ज़रूरियात में इसको इस्तेमाल करना, ये सारा बादशाह के अंडर में चलता था। अब ये निज़ाम नहीं है, चूँकि जमहूरियत आ गई है तो हर कोई आज़ाद है। तो फरमाया वल आमिलीन अलैहा, तो हुजूर के ज़माने में, बाद के ज़माने में ये था कि ज़कात वसूल करने के पास में जो है करने के लिए लोग मुतय्यन थे जो जाते थे माल लेकर के आते थे। मैंने पिछले हफ्ते अर्ज़ किया कि पहले पता होता था भाई ये बंदा मालदार है, इसके पास इतना माल है और इसकी ज़िम्मे इतनी ज़कात बैठती है, तो जाते थे लेकर के आ जाते थे। आज तो कोई किसी को नहीं बताता किसके किसके पास कितना है। तो वल आमिलीन अलैहा, फरमाया चूँकि इनका काम ही ये है कि ये लोगों से जाकर ज़कात वसूल करेंगे, तो ये अपना कारोबार बिज़नेस कब करेंगे, इनके अखराजात कहाँ से चलेंगे, इसलिए इनको भी उसी ज़कात के माल में से देंगे, चूँकि और कोई काम तो है नहीं इनके पास में, इनके तो सिर्फ ड्यूटी यही है, तो इनके घर के अखराजात के लिए, ज़रूरियात के लिए ज़कात में से इनको भी दिया जाएगा। तीन मसरफ़ हो गए। वल आमिलीन अलैहा, उलमा फरमाते हैं कि आज के दौर में इस कैटेगरी के अंदर मदारिस वग़ैरह का जो चंदा करने वाले हजरात हैं वो भी दाखिल हैं, चूँकि उन बेचारों का भी काम क्या रहता है, मदरसे के सफ़ीर, मदरसे के चंदा करने वाले लोगों के पास जाते हैं, मेरे और आपके पास आते हैं रमज़ान में, रोज़े रख करके धक्के खाते हैं। ये बात आप याद रख लीजिए, बहुत सारे लोग बड़ा गलत व्यवहार करते हैं उनके साथ में, बड़ी हकारत की नज़र से देखते हैं, ये उनका एहसान है कि वो हमारे पास आ रहे हैं, भी ज़कात तो हमें अदा करनी है, माल तो हमें पाक करना है, अल्लाह के अजाब से तो बचना हमें है ना, ज़रूरतमंद हम हैं, प्यासे हम हैं, प्यासा कुएँ के पास जाता है, कुआँ प्यासे के पास नहीं आता, उनका क्या है, अल्लाह कहीं और से उनका इंतज़ाम करा देगा अगर आप नहीं देंगे तो आपको उनके पास जाना चाहिए था, क्योंकि आपको बचना है ना अल्लाह के अजाब से, तो आपको उनके पास जाना चाहिए था। उनका एहसान है कि वो हमारे पास आते हैं और हमें गुनाहों से बचाते हैं, फिर हमारी एक मकले और बेवकूफ़ी है कि अगर हम उनको टरखाते रहें या उनके साथ में हकारत वाला रे यार आ गए चंदा मांगना, अगर आप ये मुँह बनाते हैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ आप अजाबात के मुस्तहिक हैं, क्योंकि जो चंदा करने वाला आ रहा है वो कम से कम हाफिज़ है, या तो वो कारी है या तो आलिम दीन है, वो आपको पता नहीं है, वो वक्त का शेखुल हदीस है, सही बुखारी मुस्लिम पढ़ाता है वो वहाँ मदरसे में, जिसको आप हकारत की नज़र से देख रहे हैं, उसके दर्जों का आपको पता नहीं है, तो अगर आप उनको टरखाते हैं या तमस्खुर तहकीर आमेज़ रवैया अगर आप इख्तियार करते हैं, आप बड़े अजाब के अंदर मुब्तला हैं। अगर कोई आपके पास आता है इज़्ज़त से एहतराम से उसको बिठाएँ, आपके गुनाह दूर करने आया है वो, आपको अजाबात से बचाने के लिए वो आपके पास आया है, आपको जाना चाहिए था, आपका पैसा पानी वक्त सब कुछ बचा रहा है वो, घर बैठे बैठे आपसे लेकर के जा रहा है वो, इज्जत से बिठाएं, इकराम से बिठाएं, अगर है तो दें उसको जो भी कुछ है आपके पास है, अगर नहीं है तो प्यार मोहब्बत से माजरत कर दें, कोई और अगली तारीख दे दें भाई खुला वक्त में आ जाए। बाज़ लोगों को पता नहीं क्या मज़ा आता है, चार चार बार बुलाएंगे, कभी कभी बुला दें, हम यहाँ अपनी मस्जिद में भी देखते हैं, यहाँ का टाइम दे देते हैं जी मस्जिद में आ जाना और ख़ुद गायब हैं। अब वो बेचारे के पूछते जी वो फुला साहब कहाँ हैं, दिख नहीं रहे नमाज में। तो भाई अगर आपने किसी से वादा किया है तो फिर वादा पूरा करना चाहिए। वह औफू बिलाहद इन्नल अहदा काना मसूला, कुरान करीम में कहा गया कि जो वादा तुम किसी से कर रहे हो ना, क़यामत के दिन सवाल होगा इसके बारे में भी, वादा किया था सही वक्त पे पूरा क्यों नहीं किया। तो ये तीसरा मसरफ़ ज़कात का, फ़कीर, मिस्कीन और ज़कात वसूल करने वाले। बकिया जो है वह इंशाल्लाह वक्त काफ़ी ऐसे ही हो जाता है, वक्त हो गया है, बकिया देखते हैं इंशाल्लाह अगले हफ़्ते में।